टाइप करें सुमन मैकेनिकल सपोर्ट और आप इलेक्ट्रॉनिक संबंधी वीडियो को आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि किस टाइप की वीडियो है यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियो है। आप देख सकते हैं कि इन्वर्टर, स्टेबलाइजर, यूपीएस, बैटरी, इन्वर्टर, पंखे और भी इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक्स नॉलेज के लिए हमारे चैनल को विजिट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर तरह तरह की बहुत सारी वीडियो हैं जो आपके लिए काफ़ी उपयोगी हैं। इसलिए आप सब्सक्राइब बटन को दबाकर बेल वाले घंटे को दबा दें ताकि आपको हमेशा लेटेस्ट वीडियो मिलते रहें। तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि अगर आपके घर में फ्रिज का नाम तो सुना होगा, हर घर में लगभग फ्रिज मिल जाते हैं और फ्रिज संबंधी भी काफ़ी फॉल्ट होती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरी जो आप देख सकते हैं इस वीडियो में कि यहाँ पर फ्रिज चल नहीं रही है। तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि वहाँ पर जो सॉकेट लगी हुई है उसमें करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और करंट नहीं आ रहा है तो आप ऐसा कर सकते हैं कि वहाँ पर दूसरे कुछ लगाकर, और भी जैसे मिक्सी इत्यादि किचन में हो तो उसे लगाकर आप सेट या चेक कर सकते हैं, या फिर आप टेस्टर या मल्टीमीटर से चेक कर सकते हैं कि वहाँ पर एक्चुअली लाइट आ रही है कि नहीं। यहाँ पर देखिए हमने एग्जॉस्ट फैन का कनेक्शन किया और वहाँ पर लाइट आ रही है, यानी कि अब आपकी प्रॉब्लम जो है वो है आपकी फ्रिज में ही है। तो उसके लिए आपको करना क्या है, एक फ्रिज में फ्यूज भी लगी होती है तो सबसे पहले आप उसे नीचे जाएं, बैग जहाँ पर कंप्रेसर है, और देख लें कि बारीक से कि कहीं आपकी वायर टूटी ना हो, कटी ना हो, क्योंकि चूहे अक्सर काट देते हैं। तो जिससे आपको ये समझ में आना चाहिए कि वहाँ पर आपकी करंट आ रही कि नहीं आ रही है। उसके बाद आपको ये देखना है कि आपकी एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। तो दोस्तों इस जो ये फ्रिज है इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसमें कंप्रेसर चलती है कभी कभी, कभी कभी नहीं चलती है। तो हम पहले ऊपर के टॉप को हटा देते हैं और हटाने के बाद हम देखेंगे कि आखिर प्रॉब्लम कहाँ पर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कंप्रेसर में कनेक्शन जाती है वहाँ पर हम यहाँ पर देख रहे हैं कि वहाँ पर क्या प्रॉब्लम है। क्योंकि अक्सर क्या होता है कि पुराने होने के बाद जो रिले और ओवरलोड के लिए जो प्रोटेक्शन लगा होता है, ये देखिए यहाँ पर ये पिन जल चुकी है, यानी कि जो रिले की पिन है वो जली हुई है। और उस पिन को अब क्या करना है कि आप रिप्लेस कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको देखना होगा कि एक्चुअली सिर्फ रिले की जो जॉइंट की पिन है वही जली हुई है कि आपकी रिले भी जली है। तो दोस्तों इसको आप पहले आप रिले को बाहर निकाल लीजिए, और रिले को बाहर निकालने के बाद आप अच्छी तरह से उसे जांच कर लीजिए। ये देखिए ये रिले की जो पिन है वो काफ़ी जल कर कार्बन लग चुकी है, ख़राब हो चुकी है। अब उसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर जो रीले है ये भी आप देख सकते हैं कि रीले भी बुरी तरह जली हुई है। और जब रीले आपकी जो बुरी तरह जली हुई है तो उसे हम काट लेते हैं और काट कर दूसरी पिन भी लगा सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर पहले छील लेते हैं। और उसके बाद हम कंप्रेसर को भी देखेंगे कि कंप्रेसर की क्या पोजीशन है, क्योंकि ये जो पिन है अक्सर कंप्रेसर में लगी हुई होती और जो कंप्रेसर की जो पिन है इससे अटैच होती है। तो अगर यहाँ पर कार्बन लगी हुई है तो और ख़राब हुई है तो हो सकता है कि कंप्रेसर की भी पिन खराब हुई हो। और अक्सर यहाँ पर ये फॉल्ट हमेशा मिल रहा है कि ये कुछ दिन चलती है, उसके बाद इसकी ओवरलोड या फिर इसकी जो रिले कनेक्शन है वो ख़राब हो जा रही है, बंद हो जा रही है। तो इसलिए यहाँ पर हम उसको क्या करेंगे कि पहले उसे अच्छी तरह से रगड़ कर साफ़ कर लेंगे और देखेंगे कि क्या पोजीशन है। लेकिन ये बुरी तरह जल चुकी है दोस्तों। तो यहाँ पर आप रिले भी चेंज कर सकते हैं। मैंने इस बार इसमें कई बार रिले भी चेंज किया है, लेकिन अब प्रॉब्लम हो क्या रही है कि यहाँ पर जो ये पिन लगती जो है कंप्रेसर में जिस जगह, वहाँ पर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा ये है कि वह काफ़ी कार्बन लग गई है, आप देख सकते हैं, और वो किसी भी रिले को जला दे रही है। इस पोजीशन में अगर ज़्यादा दिन रह जाए तो यहाँ पर आपको ये पिन जल कर ख़त्म हो जाएगी और आपको कंप्रेसर चेंज करना पड़ जाएगा। तो यहाँ पर हम आपको क्या बता रहे हैं कि यहाँ पर आप करना क्या है, ये जो पिन है वो आपकी निगेटिव की पिन है, जो निगेटिव न्यूट्रल की पिन है, जो न्यूट्रल डायरेक्ट रहती है, जबकि जो फेस है इसमें वो फेस वाली जो पिन है
वो ओवर से होती हुई जाती है, रिले से जो तो होती हुई जाती है, तो वो फेस वाली जो पोजीशन है वो ठीक है। सिर्फ आपकी ये न्यूट्रल वाली पोजीशन जो है वो जली हुई है। यहाँ पर हम क्या करेंगे कि जो डायरेक्ट न्यूट्रल की वायर है उसे हम उसमें डालकर और रगड़ कर अच्छी तरह से वहाँ पर हम अच्छी तरह से सोल्ड कर देंगे, और सोल्ड करने के बाद हम इसे चालू कर देंगे। ये प्रॉब्लम बार बार कार्बन लगकर बार बार रिले जलने की जो संभावना है वो ख़त्म हो जाएगी। अन्यथा अगर यहाँ पर आप सोल्ड नहीं कीजिएगा तो आपको कंप्रेसर बदलना पड़ेगा। तो अक्सर बहुत जगह मैंने बहुत लोगों को कंप्रेसर बदलते हुए देखा इसी कारण से। तो यहाँ पर ये मैंने एक ट्रिक अपनाया है। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो आप हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आप इसके बदले और कोई और सोल्यूशन है आपके पास कि अगर बार बार वहाँ पर आप, मेरी लगभग इसमें 6-7 रिले चेंज हो चुकी है, तो अगर आपको समझ में आए कि अगर इसके साथ में और कोई विकल्प है तो हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और ये वीडियो कैसा लगा वो हमें बताइएगा। और यहाँ पर फिर हम उस रिले को लगा देते हैं और लगाकर आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि ये तो मोटर चल रही है लेकिन अक्सर ये पिन जल कर जो है फ्रिज बंद कर दे रही है। इसके बाद हो सके तो आपको फ्रिज के बारे में और भी हम आपको वीडियो बनाएंगे। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।